अनफॉर्चुनेट कुछ लोग की नादानियों की वजह से इन मासूम बेजुबानों का हालत कुछ ऐसा हो जाता है। गर्मियों का सीजन तो शुरू हो गया है और इस सीजन में मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है जो अपने बर्ड्स को जबरदस्ती पकड़ के शैम्पू और साबुन से नहला देते हैं। इन बेवकूफ लोगों को ये नहीं पता कि शैम्पू और साबुन में होते हैं बहुत सारे टॉक्सिक केमिकल्स जो कि बर्ड्स के फेदर पे चिपक जाते हैं और बाद में टॉक्सिक केमिकल्स डायरेक्ट बर्ड के स्टोमक में चले जाते हैं और इस वजह से बहुत सारे बर्ड का तो डेथ हो जाता है और बहुत सारे बर्ड्स का हालत कुछ ऐसा हो जाता है। तो इसलिए अगर आप भी अपने बर्ड्स को नहलाना चाहते हैं तो आप लोग यूज कर सकते हैं नीम का पत्ता, हल्दी और फिटकरी। इन तीनों चीज को आप लोग पानी के अंदर ऐड करके उसे थोड़ा सा बॉईल करके ठंडा करके आप लोग अपने बर्ड्स के ऊपर स्प्रे कर सकते हैं। ये तीनों के तीनों चीजें एकदम नेचुरल है जिनका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता। सो आप लोगों के प्यारे बर्ड्स के लिए वीडियो के लेफ्ट साइड में मैंने फिटकरी को टैग कर दिया है, आप लोग एक बार जरूर चेक कर लेना।